हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी C53 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के साउंड को बंद करना चाहते, ऑफ करना चाहते, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड नीचे में आपको सिस्टम सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाना है। तो यहाँ पे आपको कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे जाना है एंड यहाँ पे आपको कीबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको प्रेफरेंसेस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपको नीचे में साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन दिया जाता है। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ऑन होगा तो आप इसे स्टेप से ऑफ कर दीजिएगा, बंद कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड ऑफ हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो इस स्टेप से आप कीबोर्ड के साउंड को बंद कर सकते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।